दिलकश सोने के जेवरात की खरीदारी हो या लेडीज जेंट्स और किड्स वेयर की खरीदारी, या तो हो होम अप्लायंसेस की खरीदारी, तो चले आए हीरा मार्ट, वन स्टॉप शॉपिंग डेस्टिनेशन। बेहतरीन मलबूसात, लेटेस्ट डिजाइन, अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए हीरा डिजिटल गोल्ड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। हीरा मार्ट, कुकटपल्ली, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए चलते हैं आज की एक अहम खबर पर। कल देर रात गए पुलिस का एक स्पेशल ऑपरेशन हो रहा था, जिसमें ये पता चला है कि पुलिस जो है दरअसल हॉर्नों की चेकिंग कर रही थी। यानी बड़े गाड़ियों के बड़े हॉर्न होते हैं, उसके अलावा टू व्हीलर्स पे भी जो है कुछ टिपिकल हॉर्न लगाकर, जिसकी वजह से आवाम को तकलीफ होती है, यानी ट्रैफिक वायलेशन जिसे कहते हैं वो होता है। इसी के ताल्लुक से जो है कल देर रात गए पुलिस ने एक स्पेशल ऑपरेशन किया, जिसमें से हॉर्नों को चेक कर हॉर्न्स निकाल कर फेंक दिया गया और उन गाड़ियों पर चालान भी किया गया। तो आइए खबर हम आपको दिखाते हैं शहर हैदराबाद से और मुख्तलिफ जगहों से। ఇబ్బంది ఏమైతుంది మేము దింపినందుకు హాఫ్ అన్ అవర్ నుంచి ఏడుస్తున్నారు. మీ పేరు సార్? అదే రమేష్. ఎక్కడ వచ్చారు సార్ మీరు? రాయచూరు ఉంటారు. రాయచూరుకి వచ్చారు నుంచి ఎంజీబీఎస్ బస్ స్టాండ్. ओके ओके। अब ये लोग ये गाड़ी में आया भाई। ओके डिपो को इन्फॉर्मेशन करना, ये डबल आरन, ये आरन नहीं रहना बोल के डिपो को बोले तो वो निकाल देते हैं डिपार्टमेंट वाले। ओके हाँ, डिपार्टमेंट वाले हारन दिया तो हारन नहीं मारना गए, पब्लिक को ये परेशानी हो रही है। हाँ आवाजारी करके हाँ उसके लिए गाड़ी रुका दिया, वो हारन निकाल के चले जा रहा। अभी पब्लिक तो हारन मारा तो भी नहीं सुने आता, गाड़ी का सामने आता, वो हारन कैसे मार रहा। अभी हम इंडिया आने के बाद में भी हारन भी नहीं मारा, साइलेंट आ रही गाड़ी। ओके साइलेंट आने के बाद में वो क्या बोला, पुलिस वाला क्या बोला, हारन मार बोला, वही हारन मारा। गाड़ी साइड में रुका के बाद में क्या बोला तो हारन निकाल दो बोला। वो हारन निकालने के बाद हमें को तो बोलना ना कुछ भी, तो ओके डिपो में जाकर भी बोलना सब हारन नहीं डालना, डिपार्टमेंट गाड़ी भी नहीं डालना, सब गाड़ी नहीं डालना। लेकिन ये रूल अभी ये तेलंगाना आरटीसी की है बस, ये तेलंगाना आरटीसी है। डिपार्टमेंट को ट्रैफिक पुलिस की तरफ से कुछ भी इंटीमेशन नहीं मिला। ट्रैफिक पुलिस बोला तो भी नहीं बोला, 1000 रुपये फाइन होता करके भी बोल के चल जा रहा। अभी ये गाड़ी के ड्राइवर आप ही हैं? हाँ, गाड़ी का ड्राइवर आप भाई। अब ये जितने भी पैसेंजर्स है उन लोग को उतार दिए लोग? हाँ, पैसेंजर को उतार लिया, यहाँ आके गाड़ी खड़ा करके पब्लिक को परेशान, मेरे को परेशान। एक सेकंड क्या अंदर मिलकर मैक्सिमम निकाला नहीं निकाला साथ में हम ओनली चालान करें सर या गाड़ी सीज करे लोग? गाड़ी नहीं, वो ओके। वो इंस्ट्रूमेंट सीज करा. इंस्ट्रूमेंट सीज करा है ना, वो इंस्ट्रूमेंट सीज करा. ओके। ये आपण
सोने के जेवरात की ख्वाहिशमंद खवातीन के लिए सिर्फ एक ही नाम, हीरा मार्ट। दिलकश डिजाइन और बेहतरीन मलबूसात का शानदार कलेक्शन, कुवैती रानी हार, नेकलेस, बैंगल्स, मंगलसूत्र, जड़ावी जेवरात। इसके अलावा आप हीरा डिजिटल गोल्ड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक बार जरूर तशरीफ लाएं। बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए आज ही हीरा डिजिटल गोल्ड में इन्वेस्ट करें और बढ़ती हुई सोने की कीमत से फायदा उठाएं। वन स्टॉप फैमिली शॉपिंग मॉल, जहां पर नए फैशन और डिजाइन के लेडीज, जेंट्स और किड्स वेयर भी मौजूद। बिल्कुल नया स्टॉक, खुसूसी डिस्काउंट के साथ। और तो और हर तरह के होम अप्लायंसेस की खरीदारी के लिए चले आए हीरा मार्ट, कुकटपल्ली, हैदराबाद।